हेलो दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लाइफ विद बाइक में आपका स्वागत है। तो मैं आया हूं एक और नई वीडियो लेकर आपके लिए। मेरी हर वीडियो छोटी ज़रूर होती है, लेकिन उसमें एक बढ़िया जानकारी होती है जो आप तक पहुंचती है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। आपके पास मान लो कोई भी बाइक है, कोई सी भी बाइक है, जितनी भी बाइक है, अगर वो मतलब उसका इंजन बिल्कुल ठीक है, वो ना ही धुआं दे रही है, ना ही एवरेज की समस्या, ना ही पिकअप की समस्या, लेकिन उसमें साउंड की समस्या है। अगर आप जैसे मान लो कि आप एक्सीलेटर दे रहे हो तो गाड़ी में साँई साँई की आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा मात्रा में साँई साँई की आवाज़ आती है। तो वो आवाज़ किस चीज़ की होती है और उसका ठीक करने का उपाय क्या है? तो उसके अंदर एक प्राइमरी गियर लगता है जो क्लच होजिंग से अटैच होता है, और क्लच होजिंग अटैच होता है गियर बॉक्स से। वो प्राइमरी गियर होता है, क्रैंक शाफ्ट के ऊपर लगा होता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि वो कौन सा होता है। वो ये वाला होता है। ये हमारे क्रैंक शाफ्ट के ऊपर लगती है। इससे इस किरारी से हमारा क्लच होजिंग है जिसमें क्लच प्लेटें फंसती हैं, और जो क्लच शाफ्ट से अटैच होता है उसके अंदर उससे अटैच होता है ये, और क्लच शाफ्ट से अटैच होता है हमारा गियर बॉक्स। तो मोटा मोटी तौर के ऊपर इस गिरारी पे सबसे ज़्यादा लोड रहता है। तो अगर आपकी गाड़ी 40-50 हज़ार किलोमीटर चल चुकी है या कम भी चली हो, लेकिन अगर आपने उसे थोड़ा सा भी रफ चलाया है और उसके अंदर साँय साँय आवाज़ आने की प्रॉब्लम आ गई है, हल्का फुल्का वाइब्रेशन, और कई बार तो देखा गया है कि इसमें गड़गड़ाहट की भी आवाज़ आने लगती है, तो उसका मेन कारण यही है कि इसके प्राइमरी गियर किसी किसी को इसे जीपीटी गिरारी भी बोलते हैं। मैंने सुना है इसको जीपीटी गिरारी भी बोलते हैं, लेकिन ये एक्चुअल में प्राइमरी गियर होता है। आप इसको चेंज कर दो, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है कि ये जो आप दिख रहे हैं ये दांत यहाँ पर निशान आते हैं। निशान आने के कारण ये यहाँ से कट जाती है और इसमें प्ले हो जाती है। तो इस प्रकार से ऐसे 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 प्ले हो जाती है। तो प्ले होने के कारण, और ये गाड़ी है, जब आप एक्सीलेटर देते हो रोड पे चलाते हो तो एक अलग सी साँ साँ ऐसे इस प्रकार से वाइब्रेशन टाइप वाली इसमें साउंड उत्पन्न हो जाती है। तो अगर आप ये इसे रिप्लेस करवा देते हो, हाँ ये थोड़ी महंगी ज़रूर आती है, 300-400 के लमसम आती है, और या फिर उससे भी कई कई गाड़ियों की, जैसे हैवी सीसी गाड़ियाँ, तो उनकी महंगी भी आती है। तो अगर आप ये गिरारी चेंज करवा लेते हो तो आपकी समस्या खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।